इम्तहान का लज्बी इफ्तार के वापसी आता है इम्तहान तो हम सब जानते हैं महन से निकला है आमतौर पर हम तो अल्लाह के लिए इस्तेमाल करते हैं कि अल्लाह इम्तहान लेता है हम उसकी कदर ही नहीं करते हैं जैसे कि क़दर करने का हक़ है उसको इम्तहान लेने की क्या ज़रूरत है इम्तहान तो वो लेता है जिसको सामने वाले के बारे में मालूम ही नहीं होता कि इसका मसमर क्या है और इसका बातिन जाहिर क्या है जिसको बातिन और जाहिर का मालूम नहीं होता वो उसको इम्तिहान में डालता है ताकि उसका बातिन आया हो जाए जिसके बारे में आप ये दावा कर रहे हैं कि बातिन भी सामने हैं उसके और जाहिर भी सामने हैं बातिन और जाहिर दोनों में कुछ फ़र्क ही नहीं है उसके लिए तो उसके लिए आप इम्तिहान कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं कि आ, आप कहते हैं अल्लाह इम्तिहान लेता है लोगों को इम्तिहान का सबक पढ़ाकर जुल्म के ख़िलाफ़ आवाज़ बुलंद करने से बिठा दिया जाता है उनको बता दिया जाता है कि तुम्हारा जो ये जुल्म है ये खुदा की आजमाइश और खुदा का इम्तिहान है इसको खुदा का इम्तिहान समझ के सबर करते रहो और जैसी ज़िंदगी गुजार रहे हो गुज़ारते रहो इससे क्या होता है कि मुआशे का वो तबका बिल्कुल नीचे आता चला जाता है अपनी आवाज़ बुलंद ही नहीं करेगा उसको पता होगा कि मैं तो इसकी जुल्म को सहने के बाद जन्नत का हकदार बन रहा हूँ तो वो दुनिया में भी जन्नत क्यों कायम करेगा दुनिया में जन्नत कायम करते वो लोग हैं कि जिनको मालूम होता है कि हमें इसके ख़िलाफ़ आवाज़ को बुलंद करना है ये ज़ालिम है ये हमारे ऊपर मुसलत किया गया है ना कि ये खुदा की तरफ़ से इम्तिहान और आजमाइश के लिए हमें भेजा गया है खुदा का काम्तहान और खुदा की आज़माश सुनकर तो हर बंदा खामोश हो जाएगा और सबर का दामन थाम लेगा जिसको हम सबर करार देते हैं यही तो वो चीज़ें हैं जिसकी वजह से माशरों के अंदर जुल्म बढ़ता चला गया और मज़लूम पिसता चला गया और तबकात हमेशा के लिए ज़मीन के अंदर दरगोर कर दिए गए वो ऊपर उठ ही नहीं पा रहे हैं उसकी वजह यही है कि उनको हर जुल्म को खुदा की आजमाइश बनाकर पेश कर दिया गया है खुदा आजमाइश नहीं करता आजमाता वो है आज भी आजमाइश जो केमिकल्स के दरमियान होती, होती? है क्यों होती है एक्सपेरीमेंट्स क्यों होते हैं आजमाइश को तो एक्सपेरिमेंट कहते हैं इंग्लिश के अंदर मैं किसी चीज़ का एक्सपेरिमेंट क्यों करता हूँ ये वर्ड आजमाइश जो एक्सपेरिमेंट है ये मैं क्यों इस्तेमाल करता हूँ किसी चीज़ के रिज़ल्ट का सामने आ जाना दो चीज़ों को मिलाकर केमिकल का नतीजा सामने आता है उसको आप एक्सपेरिमेंट कह देते हैं डॉक्टर एक्सपेरिमेंट कर रहे होते हैं वो तो क्या कर रहे होते हैं वो जायज़ा ले रहे होते हैं कि मेरी अकल के अंदर जितनी बात है क्या वो अपने हतमी नतज पैदा करेगी या नहीं करेगी अंदाज़ा लाए खुदा के बारे में क्या आप पेश कर रहे हैं कि वो एक्सपेरिमेंट करके अपने अंदर जो इल्म है उसका जायज़ा ले रहा है कि हाँ ठीक ठीक थी बैठा या नहीं बैठा ये बड़ी समझने वाली बातें हैं